बारिश के मौसम में पकौड़े खाकर बोर हो गए हैं तो इसे ट्राई करें। कच्चे आलू को ग्रेट कर ले, सोयाबीन का चूरा, लहसुन की कलियां, लाल मिर्च, नमक, हरी मिर्च, मैदा, चावल का आटा अच्छे से मिक्स करने पर प्याज डालेंगे। गरम तेल में डालकर सुनहरा कलर आने पर निकाल लें। आधा कप दही, थोड़ी सी हल्दी, लाल मिर्च, नमक, धनिया पाउडर, कश्मीरी मिर्च, 1 चम्मच कॉर्नफ्लोर, पानी डालकर मिक्स करना है। ऑयल में लहसुन, अदरक, प्याज, हरी मिर्च के सौटे होने पर दही वाला मिश्रण डालकर गाढ़ा होने तक पकाना है। पोटैटो 65 बनाए थे वो डालेंगे। थोड़ा सा पानी अच्छे से कोट हो जाए, हरा धनिया डालकर सर्व करें।